How are you all doing? I hope that you're having a lovely day. This is Sara with Learn Urdu with Sara. I post Urdu lessons every single week. I'm passionate about teaching you how to speak Urdu and how to learn Urdu and help you with your Urdu language journey. If you haven't subscribed to me already, please do so. It really helps. Today we are going to learn 30 Urdu verbs and their sample sentences. I'm going to use different tenses, different constructions. These are the pair of verbs which sound similar. Without further ado, let's get started. Our first group is dekhna, dikhna, dikhana. Dekhna is to see, to look, to watch. Dikhna is to appear, dikhna. And dikhana is to show, dikhana, dikhana. These are the verbs that are used in daily life. Dekhna is a transitive verb. That means it requires an object. So I'll use it in a past simple sentence. Maine ek drama dekha. Maine ek drama dekha. I explain the past simple tense in this video and you can click on it if you want to learn it separately. Main tumko dekh rahi hoon. I'm looking at you. I'm watching you. Main tumko dekh rahi hoon. Dekh rahi, looking or watching. It is a present continuous tense. मैं नीले समंदर पर चमकता हुआ सूरज देख रही हूँ. नीले समंदर पर इन द ब्लू ओशन और सी. चमकता हुआ शाइनिंग, शाइनिंग ओशन देख रही हूँ, समंदर देख रही हूँ. मैं नीले समंदर पर चमकता हुआ सूरज देख रही हूँ. मैं एक जापानी एनिमे देख रही हूँ. आई एम अ बिग फैन ऑफ जापानीज एनिमे. आई वॉच देम अ लॉट एंड सो आई एम वॉचिंग देम नाउडेज. इट्स कॉल्ड हंटर एंड हंटर. मैं एक जापानी एनिमे देख रही हूँ. दिखना इज टू अपीयर. मैं कैसी दिख रही हूँ. हाउ एम आई अपीयरिंग. आई एम हाउ एम आई लुकिंग. मैं कैसी दिख रही हूँ. इफ यू आर मैन यू'ल से मैं कैसा दिख रहा हूँ. मैं कैसा दिख रहा हूँ. तुम बहुत अच्छे दिख रहे हो. यू आर लुकिंग वेरी नाइस. तुम बहुत अच्छे दिख रहे हो. तुम खूबसूरत दिख रहे हो. खूब मीन्स गुड एंड सूरत मीन्स फेस. गुड फेस एंड इट मीन्स ब्यूटिफुल बट यूजुअली यूज्ड फॉर फीमेल्स बट इट्स फाइन इफ यू यूज इट फॉर मैन. तुम खूबसूरत दिख रहे हो. दिस इज फॉर मैन बिकॉज द रहे इज द मैस्कुलिन सफिक्स रहे. इफ यू आर टॉकिंग टू अ फीमेल, इफ यू आर कॉम्प्लीमेंटिंग अ फीमेल, यू से तुम खूबसूरत दिख रही हो. यू मे हैव हर्ड द सेंटेंस तुम खूबसूरत लग रही हो. लगना एंड दिखना हैव द सेम मीनिंग. लगना, तुम खूबसूरत लग रही हो. तुम खूबसूरत लग रहे हो. मुझे हवा में धुआं दिख रहा है. हवा में धुआं दिख रहा है. धुआं मीन्स लाइक स्मोक एंड पॉल्यूशन. एक्चुअली इट मीन्स जस्ट स्मोक. पॉल्यूशन इज आलूदगी. आलूदगी. मुझे हवा में आलूदगी दिख रही है. I made a video about the present continuous. I'll link it on the screen. The next verb is dikhana. Dikhana is to show. Mujhe dikhao, show it to me. Mujhe dikhao. Mujhe dikhao, tum kya lai ho? Mujhe dikhao, tum kya lai ho? Tum kya lai ho? What have you brought? Tum kya lai ho? This is the present perfect tense. तुम क्या लाई हो. मुझे दिखाओ तुम क्या लाई हो.
show it to me. What have you brought? You said after somebody came from a mall or a bazaar or came from shopping. There's a street vendor outside. This guy is saying chappal wala, which means the shops, the slipper seller. So it's ice cream man along with him. You can hear, can you hear him? This happens after every 5 minutes. The streets are very alive in Pakistan. After every minute, there's like this. There's so much sound and so many people doing their thing. Now he's gone. Another sentence is मुझे ड्रोनी मूवी मत दिखाओ. दिखाओ is the imperative. You'll just take दिखा, the verbal stem, and you'll put o after it. दिखा o, दिखाओ. मुझे ड्रोनी मूवी मत दिखाओ. मुझे डर लगता है. I get scared. मुझे डर लगता है. डर लगना is to be scared or to get scared. मुझे ड्रोनी मूवी मत दिखाओ. मुझे डर लगता है. Don't show me a scary movie. I'll get scared. मुझे ड्रोनी मूवी बहुत पसंद है. मुझे डर नहीं लगता. मुझे ये मजमून दो, मैं टीचर को दिखाऊंगा. मजमून इज लाइक अ एसे, इट्स एन आर्टिकल और इट कैन ऑल्सो बी अ सब्जेक्ट. मुझे ये मजमून दिखाओ. शो मी दिस एसे. मैं टीचर को दिखाऊंगा. आई शो इट टू माई टीचर. आर नेक्स्ट पेयर इज वेरी इंपॉर्टेंट. चलना, चलाना. चलना इज टू वॉक. चलना और टू गो इन सम केसेस. चलाना इज टू ड्राइव. चलाना. वन इम्पोर्टेंट कंस्ट्रक्शन दैट आई कैन थिंक ऑफ अ वर्ड चलो. प्रॉबली यू हैव हर्ड ऑफ इट. प्रॉबली यू हर्ड इट योर हस्बैंड और योर वाइफ सेइंग इट. चलो चलो, लेट्स गो लेट्स गो, यल्ला लेट्स गो, लेट्स डू इट. चलो चलो चले. चलो इज इफ यू से इट अलोन, चलो दैट्स इम्पेरेटिव ऑफ चलना. चलना, चल एंड ओ, चलो चलो, लेट्स गो. इट्स लाइक अ कमांड बट नॉट टू अथॉरिटेटिव. इफ यू पुट चलो इन द बिगिनिंग ऑफ द सेंटेंस, चलो खाते हैं, चलो करते हैं, चलो चलते हैं, एंड इट विल बिकम इमीडिएट फ्यूचर. चलो चलते हैं, लेट्स गो. चलो खाते हैं, लेट्स ईट. So the present simple tense, and in the beginning we are putting चलो. So it means let's. चलो पीर को मिलते हैं. मिलना is to meet. चलो पीर को मिलते हैं. Let's hang out on Monday. चलो मेरे साथ. मेरे साथ means with me. Let's go with me. चलो मेरे साथ. It means to walk as well. मैं चल रही हूँ. आई एम वॉकिंग. इफ यू पुट द वर्ड पैदल है, मैं पैदल चल रही हूँ, दैट मीन्स आई एम वॉकिंग बाय फुट. पैदल, आई थिंक इट केम फ्रॉम पैडल. आई डोंट नो इट इफ इट्स द अदर वे अराउंड, बट पैडल, पैदल, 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 बाय फुट. मैं पैदल चल रही हूँ. आई एम वॉकिंग बाय फुट. You can just conjugate it by putting the present simple suffix ti or ta or te. मैं रोजाना 2 घंटे पैदल चलती हूँ. रोजाना means every day, daily. मैं रोजाना 2 घंटे पैदल चलती हूँ. This is the present simple tense. That's what I do daily. It's my routine. And that's what I did during COVID. I walked and walked and walked. So now chalana. Chalana means to drive. Chalana. Main gaadi chala raha hoon. I am driving a car. Gaadi? Car. Main gaadi chala raha hoon. Main 7 saal pehle jahaz chalata tha. I used to fly airplanes 7 years ago. Main 7 saal pehle जहाज चलाता था. चलाता था इज द पास्ट हैबिचुअल टेंस.
I'll make a separate video about it if you don't know. Let me know in the comment section. वो गाड़ी नहीं चलाता है. He doesn't drive a car. मैं गाड़ी चला सकती हूँ. मैं गाड़ी चला सकती हूँ. I can drive a car. So this, I briefly touched on this construction sakna in this video. You can watch it. But it's just sakna is conjugated in the present simple tense. मैं गाड़ी चला सकती हूँ. That means I can, I'm able to do. Our third pair is padhana. Padhana means to study and padhana means to teach. There are so many pairs like these. मैंने यूनिवर्सिटी में फिजियोलॉजी पढ़ी है. मैंने यूनिवर्सिटी में अदब पढ़ा है. अदब मीन्स लिटरेचर. मैंने यूनिवर्सिटी में अदब पढ़ा है. आजकल मैं सकाफतों के बारे में पढ़ रही हूँ. आजकल मैं दुनिया की सकाफतों के बारे में पढ़ रही हूँ. सकाफत मीन्स कल्चर. सकाफतों के बारे में. सकाफतों इज द प्लूरल of sakafat in an oblique form because there's a ke bare mein after it. Ke bare mein means about and it's used as a postposition. Sakafaton ke bare mein, about the cultures, pad rahi hu. Michael ko romanvi kitabe padhna pasand nahi hai. Romanvi kitabe, romantic books, padhna pasand nahi hai. Padhana is to teach. Padhana. उसका ख्वाब यूनिवर्सिटी में पढ़ाना है. उसका ख्वाब, ख्वाब मीन्स ड्रीम. उसका ख्वाब यूनिवर्सिटी में पढ़ाना है. शी हर ड्रीम इज टू टीच इन द यूनिवर्सिटी. उसका मीन्स हिज और हर. वो तारीख पढ़ाता है. तारीख मीन्स हिस्ट्री. वो तारीख पढ़ाता है. He teaches history. So, padhata because he's a man. If you're talking about female, padhati. The next pair is sunna and sunana. Sunna, sunana. Sunna means to listen. Sunna. And sunana means to tell or to make someone else listen. Sunana. Let's first discuss the sample sentences of the verb sunna, which is to listen, to hear. वो खबरें सुन रहा है. खबरें means news. वो खबरें सुन रहा है. मैं तुम्हारी कहानी सुनूंगा. I will listen to your story. मैं तुम्हारी कहानी सुनूंगा. दिस इज अ फ्यूचर टेंस. एज यू हैव नोटिस्ड, आई एम यूजिंग डिफरेंट ग्रामर कंस्ट्रक्शंस इन दिस वीडियो एंड आई मेड ऑल ऑफ द वीडियो लेसन्स इन द पास्ट एंड इफ आई डिडंट आई विल मेक इट इन द फ्यूचर प्रोबेबली लाइक फॉर फ्यूचर टेंस और प्रेजेंट परफेक्ट टेंस पास्ट परफेक्ट टेंस आई विल मेक अ सेपरेट वीडियो अबाउट इट. मैंने तुम्हारी कहानी सुनी है. मैंने तुम्हारी कहानी सुनी है. बिकॉज सुनना इज अ ट्रांजिटिव वर्ब दैट मीन्स इट रिक्वायर्स एन ऑब्जेक्ट. देर इज अ नीड फॉर एन ऑब्जेक्ट इन द सेंटेंस. देयरफॉर द सब्जेक्ट इज मार्क्ड विथ ने एंड द वर्ब इज डिपेंडिंग ऑन द ऑब्जेक्ट ऑफ द सेंटेंस विच इज कहानी एंड इट्स अ फीमेल नाउन सो इट इज सुनी है. मैंने तुम्हारी कहानी सुनी है. आई हैव हर्ड योर स्टोरी. नाउ लेट्स डिस्कस अ सिमिलर साउंडिंग वर्ब सुनाना विच इज टू टेल. द मोस्ट कॉमन सेंटेंस दैट आई कैन थिंक ऑफ इज मुझे सुनाओ.
टेल मी, मुझे सुनाओ, मुझे कहानी सुनाओ, मुझे कहानी सुनाओ. सुनाओ इज़ द काइंड ऑफ अ कमांड और रिक्वेस्ट. अनदर वेरी कॉमन काइंड ऑफ ग्रीटिंग इज़ और सुनाओ क्या चल रहा है. एंड टेल मी व्हाट्स गोइंग ऑन. और सुनाओ, टेल मी क्या चल रहा है, व्हाट इज गोइंग ऑन. मैं बच्चों को कहानी सुनाती हूँ, मैं बच्चों को कहानी सुनाती हूँ. कोई गाना सुनाओ. गाना मीन्स टू सिंग एज वेल एज सॉन्ग. मैं बच्चों को लोरी सुनाती हूँ. लोरी इज अ ललबाय. मैं बच्चों को लोरी सुनाती हूँ. और नेक्स्ट वर्ब इज करना, करवाना. करना, करवाना. करना मीन्स टू डू, विच इज अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट वर्ब इन अदर लाइक. इट्स अ बेसिक वर्ब. करवाना इज टू मेक समवन एल्स डू समथिंग. करवाना. लेट्स स्टडी सम सैंपल सेंटेंसेस. मैं कोविड के दौरान घर से काम करती हूँ. कोविड के दौरान मीन्स ड्यूरिंग कोविड. के दौरान इज अ पोस्टपोजिशन. ड्यूरिंग कोविड घर से, फ्रॉम होम, घर से इज अनदर पोस्टपोजिशन. दैट मीन्स फ्रॉम, फॉर एंड मेनी अदर मीनिंग्स. वी अटैच करना विथ मैनी नाउन्स एंड एडजेक्टिव्स टू मेक वर्ब. सो काम करना इज to do work. काम is a noun here. लॉरेन सुबह घर साफ करेगी. मुझे मेहनत करना है. I have to do hard work. मेहनत करना. मुझे मेहनत करना है. I have is मुझे. मुझे मेहनत करना है क्योंकि कल मेरा इम्तिहान है. क्योंकि कल मेरा इम्तिहान है. इम्तिहान इज अ एग्जाम. मेरा, आई हैव एन एग्जाम. सो समटाइम्स द पोसेसिव एडजेक्टिव कैन आल्सो बी यूज्ड एज हैव. हैव इज एक्सप्रेस्ड इन थ्री डिफरेंट वेज. आई विल मेक अ सेपरेट वीडियो अबाउट इट. आई एम यूजिंग करना सेपरेटली है, बट इट इज यूजुअली यूज्ड विद अ नाउन एंड एडजेक्टिव. नॉट यूजुअली, बट अ लॉट ऑफ वर्ब्स आर मेड दिस वे. For example, साफ करना, बात करना, to talk. करवाना, to make someone else do something. So, इससे करवाओ, इससे करवाओ, इससे काम करवाओ, इससे काम करवाओ. Our next pair is बनना and बनाना. बनना is a intransitive verb, to become, and banana is to make, and it's a transitive verb because you have to make something. So some sample sentences for banna is she became a doctor. Wo doctor ban gayi. So it's usually used as a compound verb, ban jana. And when it's conjugated in a past simple tense, it becomes ban gayi. Achha insaan bano. Become a good human being. Achha insaan bano. Wo har roz football khelti thi. Ab wo achhi khiladi ban gayi hai. वो हर रोज फुटबॉल खेलती थी. खेलना इज टू प्ले. खिलाड़ी मीन्स प्लेयर. अब वो अच्छी खिलाड़ी बन गई है. वो हर रोज अच्छा इंसान बनने की कोशिश करता है. वो हर रोज अच्छा इंसान, गुड पर्सन, गुड ह्यूमन बीइंग,
बनने की कोशिश करता है. ही इज ट्राइंग टू बिकम, बनने की कोशिश करता है. मैं डॉक्टर बन रहा हूं, मैं डॉक्टर बन रहा हूं. मैं डॉक्टर बन रहा हूं. बनाना इज टू मेक. मैं आज मज़ेदार खाना बनाऊंगी. मज़ेदार मीन्स डिलीशियस. मैं आज मज़ेदार खाना बनाऊंगी. वो नाश्ता बना रहा है. नाश्ता ब्रेकफास्ट. वो नाश्ता बना रहा है. मैं आज रात पेंटिंग बनाऊंगी. पिछले हफ्ते कैथरीन ने केक बनाया. दिस इज द पास्ट सिंपल टेंस. दैट इज इट गाइस. आई एम डिसाइडिंग टू कट इट शॉर्ट बिकॉज देयर इज सो मच नॉइज इन द बैकग्राउंड एंड आई डोंट इवन नो इफ यू कैन हियर माय वॉइस. Comment down below if you have any confusion. I'm gonna see you later. Have a good day and goodbye.